भैया 20,000 रुपए की मैं ये रशियन कैट लाके पर्शियन कैट लाके बहुत पछतावा। जब से घर में आई है इसकी वजह से इतनी प्रॉब्लम हो रही है। मतलब प्रॉब्लम्स अगर मैं आपको गिनाऊं कि घर में कोई लड़ता ही नहीं है, घर में कोई टेंशन का माहौल ही नहीं होता। जिसको देखो वो इसी में पड़ा रहता है। पहले किसी का घर में रुकने का मन नहीं करता था, अब किसी का काम पे जाने का मन नहीं करता है। पहले सब आपस में लड़ते रहते हैं, अब सब इसी में पड़े रहते हैं। किसी को लड़ने की फुर्सत ही नहीं है, मतलब किसी को किससे बहस ही नहीं करनी है, सब इसी का ध्यान रखते रहते हैं। अपना खाना खाया है कि नहीं खाया कुछ फर्क नहीं पड़ता, पर इसने खाना खाया है कि नहीं खाया सब इसी को पूछते रहते हैं। मजनू ने फ्रिज की हवा खाई कि